ओके आले मुलं सगळं चल तर स्टार्ट करतो. One minute. Some students getting joining here. Some students join here. One minute. Okay. So good morning to all students. Let us start now our lecture. So I think there is the exercise multiplication. Okay, in that one, two questions are completed. Now we have continued the next examples of that one. Which exercise is there? I think 4.5 is completed. 4.6 is there. Okay, so now we continue here. I think last question is question number 6 is completed. Question number 7 is also completed. So now we start with the question number 8. Where is question number 8? Here now. Then question number 8. Here, it's something like to be if capital A is equal to. There is a matrix given of this type. Yes, what is the matrix here? 1 minus 2 5 6. Now capital B is equal to, there is another matrix, capital B is equal to, it is something like to be here. B is equal to 3 minus 1 3 7. And information is given as point AB minus 2i. AB minus 2i, comma, where I is a unit matrix of order 2, where I is a unit matrix of order 2. So very simple question asked here. You are interested to find out AB minus 2i, in which I is given as what is the order of I? I is a unit matrix of order 2. I guess the matrix is a unit matrix. This order is 2. So we can solve very easily. We are interested to find out AB minus 2i. So first we find here AB. Multiplication of AB here. What is AB here? A ke place pe A ka matrix. B ke place pe B ka matrix. 3 minus 1, 3, 7. We know very well about that one. How to multiply these two matrices. Both have the same order. Then multiply with that one, same one. First row, first column, first row, second column. Second row, first column, second row, second column. Now first multiply first row with the first column. 1 into 3, 3 minus 6. Okay. Pahila pahile ke saath, dusra dusre ke saath. Uske baad mein pahila row, dusra column. 1 into minus 1, minus 1, minus 2 into 7, minus 14. Now, second row, first column.
5 threes are 50 plus, yes, 5 plus 6 threes are 80. Then afterward, 5 into minus 1, minus 5 plus 6, 7, 6 are 42. Again, below. First row, first column, 1 into 3, 3, minus 2 into 3, minus 6. 1 into minus 1, minus 1, minus 2 into 7, minus 40. Second cup, first question, 5 3 15, side 3 cut, minus 5, and then 42. So what we got here, AB is something like to be minus 3, minus 15, 18 or 15, is now 33, or 42 means 5, yeah. कितना मिला 80 नथिंग बट 42 माइनस 5 इज नथिंग बट 37 ओके दिस इज योर एबी नाउ व्हाट वी आर इंटरेस्टेड टू फाउंड आउट एबी माइनस 2i हम को निकाल लेंगे एबी माइनस 2i सो देयरफॉर एबी माइनस 2i की वैल्यू एबी के प्लेस पे एबी का वैल्यू कितना है एबी माइनस 3 माइनस 15 33 और कितना है 37 मेरे 2i माइनस 2i इट इज i उसने बोले वाला है i कैसी मैट्रिक्स है i इज अ यूनिट मैट्रिक्स जिसका ऑर्डर कितना है 2 यूनिट मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 2 मतलब i एच रेंज 1 0 0 1 ओके तो सॉल्व करने के बाद कितना आ गया देखो पहले इसको मल्टीप्लाई होगा 33 और 37 ये सबको मालूम है ना ये अपन ने सब स्टार्टिंग में लिया वाला ये कौन सी मैट्रिक्स है यूनिट मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 2 ऐसे एलिमेंट्स जिसके डायगोनल एलिमेंट्स 1 है और नॉन डायगोनल 0 है तो सच मैट्रिक्स इज सेड टू बी द यूनिट मैट्रिक्स ऑफ व्हिच ऑर्डर ऑफ ऑर्डर 2 मींस माइनस मल्टीप्लाई विद द 2 2 into 1 2 2 0 0 2 0 0 2 into 1 2 सो सबट्रैक्ट देम लास्ट आंसर आ गया माइनस 3 माइनस 2 फर्स्ट एलिमेंट माइनस 3 माइनस 2 माइनस 5 माइनस 15 माइनस 0 यू गॉट हियर माइनस 15 33 में से 0 गया 33 और 37 में से 2 गया 35 इट इज योर फाइनल आंसर ab माइनस 2 गॉट इट आ गया समझ में एकदम सिंपल है फर्स्ट वी मल्टीप्लाई ab देन वी सबट्रैक्ट ab माइनस 2 आए क्लियर है आ गया समझ में यस ओके चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाएंगे यस व्हाट अबाउट द रिमेनिंग स्टूडेंट्स इज दैट क्लियर Yes, is that clear? Okay. Very good. So, final question. Next question is something like this. Here, question number 8. Now, question number 9. Very simple. Again. Very good. Nice. Question number 9. Question number 9 is if capital A is equal to matrix something like to be a 4 3 2 then minus 1 2 0 another matrix B is given of this type the matrix is 1 2 minus 1 0 1 minus 2 show that matrix AB is a non-singular show that matrix AB is non-singular show that matrix AB is non singular kaisi hai non singular hai ye bata rahe hain so we can do very easily aram se bata sakte hain isko to sabse pehle kya nikalo usse pehle ab ka multiplication lo matrix ab ka multiplication lene ke baad uska determinant nikalenge determinant ki value agar se 0 hai to matrix kaun sa hai singular hai और डिटरमिनेंट की वैल्यू नॉट इक्वल टू 0 है तो मैट्रिक्स कौन सा है नॉन सिंगुलर है वेरी सिंपल फर्स्ट वी फाइंड आउट एबी है फर्स्ट वी मल्टीप्लाई एबी मैट्रिक्स सो व्हाट वी गॉट हियर सी एंड नाउ एबी का मल्टीप्लिकेशन लेंगे सबसे पहले तो एबी के मल्टीप्लिकेशन में क्या आएगा सी एंड नाउ इट इज ए इनटू बी सो फर्स्ट वी राइट ए मैट्रिक्स 4 3 2 माइनस 1 2 0 बी के प्लेस पे बी का मैट्रिक्स 1 2 माइनस 1 0 1 माइनस 2 तो सबसे पहले इसमें ऑर्डर इंपॉर्टेंट है इससे पहले बताया वाला है जब भी दो मैट्रिक्स अलग अलग ऑर्डर के रहेंगे डिफरेंट ऑर्डर तो फर्स्ट वी चेक वेदर मल्टीप्लिकेशन ऑफ ए बी इज पॉसिबल और नॉट दोनों का मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है कि नहीं पहले चेक करेंगे सबसे पहले इसको ऑर्डर बोलो क्या कंडीशन है इसमें
दो रोज है और तीन कॉलम है, इसका ऑर्डर हो गया 2/3। और इसमें तीन रोज है और दो कॉलम है, इसका ऑर्डर हो गया 3/2। तो क्या कंडीशन है? नंबर ऑफ कॉलम्स इन फर्स्ट रो, फर्स्ट मैट्रिक्स, सॉरी, नंबर ऑफ कॉलम्स इन फर्स्ट मैट्रिक्स ए के और नंबर ऑफ रोज इन सेकेंड मैट्रिक्स बी के, ये दोनों क्या होना चाहिए? इक्वल है, दोनों इक्वल। इसका भी 3 है और इसका भी 3 है। तो नंबर ऑफ कॉलम्स इन फर्स्ट मैट्रिक्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ रोज इन सेकेंड मैट्रिक्स, दोनों इक्वल है, इसका मतलब मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल है। अब मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल है, कन्फर्म हो गया। तो कैसे लेंगे मल्टीप्लीकेशन? हाउ टू टेक द मल्टीप्लीकेशन? यू नो वेरी वेल अबाउट दैट वन। तो ये हो गया फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम के हिसाब से 4 × 1 = 4, 3 × −1 − 3 एंड देन +2। फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, 4 × 8 = 0, 2 × −2 − 4। ओके कंप्लीट। नाउ हम सेकंड रो की तरफ जाएंगे, सेकंड रो फर्स्ट कॉलम का मल्टीप्लिकेशन, −1 × 1 − 1, 2 × −1 − 2 और 0 × 1 = 3। नाउ सेकंड रो मल्टीप्लाई विद द सेकंड कॉलम, −1 × 2 − 2, 2 × 0 = 0 और थर्ड का थर्ड के साथ ये कितना होगा? तो फाइनली व्हाट वी गॉट हियर, ये मिल गया 1 + 2 = 3, 8 में से 4 गया 4, −3 और ये −2, 3 = 4, −3 − 2, 3 = 4 − 3 − 2, करेक्ट है? यस। अब ये बराबर आ गया, तो अब हम इसके बाद क्या करेंगे? इसका डिटरमिनेंट निकालेंगे। तो फाइंड द डिटरमिनेंट ऑफ दैट वन। सो व्हाट इज डिटरमिनेंट ऑफ दैट वन? सो इट इज नथिंग बट डिटरमिनेंट ऑफ ए बी इज इक्वल टू इसका डिटरमिनेंट, इसका जो ए बी आया उसका डिटरमिनेंट निकालेंगे। तो डिटरमिनेंट में क्या आएंगे वैल्यू? देखो ये होगा 3 − 4 − 3 − 2, कितना आया? 3 × −2 − 6, फॉर्मूले का माइनस, 4 × −3 − 12, −12 = +12, 12 में से 6 गया 6, तो वैल्यू कैसे आई? नॉट इक्वल टू 0, है ना? पॉजिटिव वैल्यू आई, पॉजिटिव आने दो या फिर नेगेटिव आने दो, वट एवर मे बी, मगर 0 नहीं आना चाहिए, कुछ तो आना चाहिए, पॉजिटिव या फिर नेगेटिव, इट इज नॉट इक्वल टू 0। तो क्या बोलेंगे? देखो व्हाट वी कैन से दैट ए बी का डिटरमिनेंट निकालने के बाद वैल्यू कैसे आई? नॉट इक्वल टू 0, 6 वैल्यू आई, मतलब 0 के बराबर नहीं है। इसका मतलब देखो ए बी कैसी मैट्रिक्स है? ए बी इज अ सिंगुलर मैट्रिक्स, वेरी सिंपल। हमको ये बताने का था कि शो दैट मैट्रिक्स ए बी इज अ सिंगुलर या नॉन सिंगुलर, नॉन सिंगुलर। और इक्वल टू 0 अगर से है तो समझो इसको तुमने सॉल्व करो और वैल्यू 0 आएगी तो मैट्रिक्स कैसी रहेंगी? सिंगुलर। और यहाँ पे कैसे आई? नॉट इक्वल टू 0, मतलब कौन सी मैट्रिक्स है? नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स। आगे समझो, इज दैट क्लियर? यस, सेमिनार आ गया, चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यस वेरी गुड, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, क्वेश्चन नंबर 10 है, इक्वेट मैट्रिक्स है इफ कैपिटल ए इज इक्वल टू, इफ कैपिटल ए इज इक्वल टू, देयर इज अ 3/3 मैट्रिक्स, एलिमेंट समथिंग लाइक टू बी 1 2 0 5 4 2 0 7 − 3, comma, find the product, what is product here? a + i a − i, a + i × a − i. So again simple question asked here, product means, देखो कभी कभी मल्टीप्लीकेशन के दूसरा नाम प्रोडक्ट है, जैसे यहाँ पे तुमको फाइंड द प्रोडक्ट, मतलब ए प्लस आई और ए माइनस आई के दोनों को कह देंगे मल्टीप्लीकेशन। तो प्रोडक्ट इज ऑल्सो कॉल्ड एज मल्टीप्लीकेशन, कहीं जगह प्रोडक्ट यूज होता है और कहीं जगह मल्टीप्लीकेशन, बोथ हैव द सेम मीनिंग। सो व्हाट वी हैव डन हियर, फर्स्ट ऑफ ऑल वी फाइंड हियर ए प्लस आई, सो क्या नाउ, तो ये क्वेश्चन जरा इंपॉर्टेंट है, कैसे करेंगे इसको देखो, हाउ टू सॉल्व फर्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चन। इससे पहले थ्योरी में बताया वाला है आपने, क्या यहाँ पे सिर्फ तुमको क्या इन्फॉर्मेशन है, व्हाट इज इन्फॉर्मेशन गिवन टू अस? ओनली इट इज गिवन अस ए मैट्रिक्स एंड वी आर इंटरेस्टेड टू फाइंड आउट ए प्लस आई एंड ए माइनस आई। फर्स्ट पहले हम ए प्लस आई निकालेंगे, फिर ए माइनस आई निकालेंगे और फिर दोनों का कह लेंगे हम मल्टीप्लीकेशन, प्रोडक्ट मीन्स मल्टीप्लीकेशन।
तो सबसे पहला क्वेश्चन ए प्लस आई कैसे निकालेंगे, जबकि हमको ए मैट्रिक्स दिया हुआ है। तो ए प्लस आई के निकालने के लिए ए के प्लेस पे ए का मैट्रिक्स, ठीक है, ए के प्लेस पे ए का मैट्रिक्स। और यहाँ पे जो आई है, अब यहाँ पे आई नहीं दिया होगा, जिससे पहले मैंने थ्योरी में बताया कि जब कभी क्वेश्चन में आई नहीं दिया होगा, आई मीन्स व्हाट, आई इज द आइडेंटिटी और यूनिट मैट्रिक्स। तो याद रखो, जब भी कभी क्वेश्चन में आई नहीं दिया होगा तो आई अपन ले सकते हैं किसके हिसाब से, बाय द ऑर्डर ऑफ द गिवन मैट्रिक्स। ए का ऑर्डर अगर से 3x3 है तो ये आई का भी ऑर्डर क्या रहेगा, 3x3। फिर में लिखा था बोले वाला है कि जब भी कोई क्वेश्चन में आई अगर से मेंशन नहीं करा कि आई कौन से ऑर्डर का मैट्रिक्स है, तो अपन डिसाइड कर सकते हैं कि वो आई यहाँ पर ये मैट्रिक्स के ऑर्डर पे आई डिपेंड रहेगा। ये अगर से 3x3 है तो आई भी 3x3, ये अगर से 2x2 है तो आई भी क्या रहेगा, 2x2। तो रिमेम्बर हियर, नोट दिस पॉइंट, व्हेनेवर इफ इन द क्वेश्चन देयर इज अ आई इज नॉट गिवन टू अस, देन वी डिसाइड द ऑर्डर ऑफ आई बाय टेकिंग द गिवन मैट्रिक्स। जो भी गिवन मैट्रिक्स का ऑर्डर रहेगा आई का भी वही ऑर्डर रहेगा। तो यहाँ पे आई तुम्हारा क्या हो गया, 3x3 है, तो ये भी 3x3 रहेगा। मतलब सबको मालूम है आइडेंटिटी मैट्रिक्स और यूनिट मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 3, सबको मालूम है कैसे रहता, 1 0 0 0 1 0 एंड देन 0 0। तो ये क्वेश्चन में यही बीट इम्पोर्टेंट है कि जब कभी आई अगर से क्वेश्चन में नहीं दिया रहेगा तो आई का ऑर्डर हम किससे लेंगे, बी वाली मैट्रिक्स के ऑर्डर से। इसका ऑर्डर 3x3 है तो आई भी कितना होना चाहिए, 3x3 ही होना चाहिए। थर्ड के साथ 0 0 0 7 0 7 -3 +1 -2। तो ये आ गया हमारे पास ए प्लस आई। उसी तरीके से हम क्या निकालेंगे, ए माइनस आई। फिर ए माइनस आई निकालने के बाद दोनों का क्या लेंगे, मल्टीप्लीकेशन। तो यहाँ पे ए माइनस आई निकालेंगे और दोनों का मल्टीप्लीकेशन। तो व्हाट वी गॉट हियर, ए माइनस आई, यहाँ पे दिख रहा है कि इसको ए माइनस आई थोड़ा बारीक लिखेंगे। यहाँ पे एक दिखते हैं, ए मैट्रिक्स है 1 2 0 5 4 2 0 7 एंड देन -3 में से आइडेंटिटी मैट्रिक्स सबट्रैक्ट। आइडेंटिटी मैट्रिक्स मतलब कौन सी, 3x3 की 1 0 0 0 8 0 0 0 8। तो सब्सट्रैक्शन ये किया था, एक में से एक गया 0, 2 -0 कितना 2, और 0 में से 0 गया कितना गया 0। नाउ 5 -0 5, 4 -1 3, 2 -0 अगेन 0 -0 0, 7 -0 7, और -3 -1 -2। अगेन ए माइनस आई आ गया 0 2 0 5 3 2 और 0 7 -4, राइट है, ए माइनस आई और ए प्लस आई दोनों में गिर गए। अब क्या करेंगे हम, ये दोनों का प्रोडक्ट, ए बोलो ए प्लस आई निकल गया, ए माइनस आई निकल गया, दोनों का मल्टीप्लीकेशन, प्रोडक्ट इज आल्सो कॉल्ड एज अ मल्टीप्लीकेशन। तो थोड़ा एडजस्ट करेंगे इसको अपन, मिलेगा तो यहाँ हम निकालेंगे ए प्लस आई इंटू ए माइनस आई, प्रोडक्ट इज आल्सो कॉल्ड एज अ मल्टीप्लीकेशन। सो हाउ टू टेक द प्रोडक्ट, ये नजर आएगा तो मैं इसको अपन कर लेंगे कैमरे को, ओके। सो ए प्लस आई के प्लेस पे ए प्लस आई का मैट्रिक्स, व्हाट इज ए प्लस आई, 2 2 0 5 5 2 0 7 -2 का मल्टीप्लीकेशन विद दिस मैट्रिक्स। कौन सी मैट्रिक्स है, ये मैट्रिक्स ए माइनस आई 0 2 0 5 3 2 एंड देन 0 7 -4। अब तो मल्टीप्लीकेशन करो सबको मालूम है ना, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, सेकंड रो फर्स्ट कॉलम, जो भी मल्टीप्लीकेशन आएंगे मल्टीप्लीकेशन आएगा। इसमें सिर्फ खाली इम्पोर्टेंट क्या था इसमें, कि तुमको क्वेश्चन फिरा के पूछा था, इसने पूछा कि इसका प्रोडक्ट क्या रहेगा, तो प्रोडक्ट को ही अपन क्या बोलते हैं, दूसरा वर्ड क्या है, मल्टीप्लीकेशन है। और दूसरी बात क्या है कि इसमें आए
तो बोला है, मगर आई का ऑर्डर नहीं बोला है, तो आई का ऑर्डर जब मैं दिया रहेगा तो आई का ऑर्डर क्या रहेगा, इट इज अ यूनिट मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर थ्री, ओके क्लियर है, ऑफ ऑर्डर थ्री। तो दोनों का मल्टीप्लीकेशन, हाउ टू मल्टीप्लाई देन इन अ वेरी सिंपल मैनर, हाउ टू मल्टीप्लाई देन, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, टू इंटू जीरो जीरो, थोड़ी जगह बड़ी लगेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, यस इज दैट क्लियर, यस, टू इंटू जीरो जीरो, टू फाइव इज अ टेन, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, ठीक है, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, टू इंटू टू फोर, टू इंटू थ्री सिक्स, देन जीरो इंटू सेवन जीरो, द फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, टू इंटू जीरो जीरो, टू टू द फोर, और ये कितना मिला, ओके, नाउ सेकंड रो फर्स्ट कॉलम, इट इज नॉट फाइव, फाइव है, फाइव जीरो जीरो, फाइव फाइव द ट्वेंटी फाइव, एंड देन टू इंटू जीरो इज जीरो, और सेकंड रो सेकंड कॉलम, फाइव टू जो टेन, फाइव थ्री जो फिफ्टीन, ये तक फोर्टी, ठीक है, लास्ट वन, फाइव टू जीरो जीरो, फाइव टू जो टेन, और ये माइनस का एट, लास्ट में जीरो इंटू जीरो जीरो, सेवन फाइव जो थर्टी फाइव, और प्लस का जीरो, जीरो इंटू टू जीरो, सेवन थ्री जो ट्वेंटी वन, माइनस फोर्टीन, लास्ट में जीरो इंटू जीरो जीरो, प्लस फोर्टीन, और प्लस का एट, ये आंसर आ गया 10, 10, 4, 25, 15 और 10, 25, 25 और 14, 39, और ये 2, ये 35, ये 7, और ये 14, 18, 25, ये है 10, 10, 4, 25, 39, 2, 35, 7, and then 20, so it is the correct answer for that one, and it is the right. Is that clear? आगे आप सबके सामने ये क्वेश्चन कैसे करेंगे? Yes. Important thing क्या है इसमें? अगर से I का order नहीं दिया रहेगा, तो I का order हम कैसे लेंगे? By the order of the given matrix. So given matrix का order है, उसी हिसाब से तुम I का order लेंगे. Sure. Next question की तरफ. अनुज क्या ऑप्शन है? अनुज ला. क्या शेयर के लिए अनुज? कार्तिक ने कहा यस फिर भी ना तुम्हारा जो प्रॉब्लम होती तर तुम्ही तुमचा ऑडियो ऑन करून सुद्धा तुम्हाला सांगता येईल बरोबर ओके चाल तर लक्षात घ्या मेसेज मला की ज्यावेळेस लेक्चर चालू असतो मी खूप कमी मेसेज पाहतो लेक्चर चालू असताना तुम्ही काय करायचं जर तुम्हाला अडचण असतील ऑडिओ ऑन करा आणि मला प्रश्न विचारा म्हणजे तुमची अडचण असते ते दूर करू ठीक आहे नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 11 ठीक है तो पूरे बता देंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन इज द क्वेश्चन नंबर 11 व्हाट इज द क्वेश्चन हियर सी हियर नाउ क्या बोले क्वेश्चन नंबर 11 में जरा पढ़ो और फाइनल लेना पड़ेगा चाहे मेरे को पूरा क्वेश्चन करना पड़ेगा वेरी गुड क्वेश्चन नंबर 11 में पूछा उसने इफ ए इज इक्वल टू इफ कैपिटल ए इज इक्वल टू अल्फा 0 1 1 बी इज इक्वल टू 1 0 2 1 और फाइंड अल्फा इफ ए स्क्वायर इज इक्वल टू बी फाइंड अल्फा If a square is equal to alpha जो निकालेंगे अगर a square equal to b सबसे पहले निकालेंगे इसमें a square so what is your a square नथिंग बट a into a है ना सबको मालूम है a square मतलब a into a a cube मतलब a into a into a जबकि a square मतलब बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर ले लेंगे वो क्या अल्फा स्क्वायर 0 1 1 ऐसे मैट्रिक्स में ए स्क्वायर का मतलब क्या रहता है ए इंटू ए करके निकाला अपने स्क्वायर
याद रखोगे ए इंटू ए, वो ए के प्लेस पे क्या मैट्रिक्स कर दीजिए, अल्फा जीरो वन वन, अगेन सेम मैट्रिक्स अल्फा जीरो वन वन, मल्टीप्लाई दिस टू मैट्रिक्स से अल्फा इंटू अल्फा, अल्फा स्क्वायर प्लस जीरो इंटू वन जीरो, अल्फा इंटू जीरो जीरो, और ये जीरो इंटू वन बी नाउ इज जीरो. ठीक है, नेक्स्ट वन, वन इंटू अल्फा अल्फा, वन इंटू वन वन, वन इंटू जीरो जीरो वन. सो फाइनली वी गॉट द मैट्रिक्स समथिंग लाइक टू यस, अल्फा स्क्वायर जीरो, अल्फा प्लस वन और जीरो प्लस वन इज नथिंग बट वन. ये आ गया ए स्क्वायर. अब क्वेश्चन में क्या दिया वाला है, ए स्क्वायर इज इक्वल टू बी. इन द क्वेश्चन इट इज गिवन अस ए स्क्वायर इज इक्वल टू बी. सो नाउ ए स्क्वायर इज इक्वल टू बी, दोनों अगर से इक्वल है तो ए स्क्वायर की वैल्यू कितना है, अल्फा जीरो, अल्फा प्लस वन वन इज इक्वल टू बी. बी मैट्रिक्स क्या है, वन जीरो टू वन. तो अब ये दोनों मैट्रिक्स इक्वल है, ये मैट्रिक्स इसके इक्वल है, ए स्क्वायर के मैट्रिक्स बी के इक्वल है. तो हमको मालूम है दो मैट्रिक्स जब इक्वल है, व्हेनेवर द टू मैट्रिसेस आर इक्वल देन देयर करस्पोंडिंग एलिमेंट्स आर आल्सो इक्वल. मतलब ये एलिमेंट अगर से इसके इक्वल है तो रूल क्या बोलता, बाय इक्वलिटी ऑफ मैट्रिसेस, क्या लिखेंगे अपन का रीजन, बाय इक्वलिटी ऑफ मैट्रिसेस. और कैसे दैट, जब दो मैट्रिक्स इक्वल है तो उनकी इक्वलिटी के हिसाब से क्या बोलेंगे, इसका फर्स्ट एलिमेंट इसके फर्स्ट एलिमेंट के इक्वल, तो अल्फा इज इक्वल टू कितना मिला, वन. देखो जीरो इज इक्वल टू जीरो, राइट है, इसके इक्वल है. अब तुम अगर से ये भी वैल्यू नहीं लेके सॉल्व करेंगे तब भी अल्फा की वैल्यू क्या मिलेगी, वन. कैसे देखो, अल्फा प्लस वन इज इक्वल टू टू, तो अल्फा की वैल्यू क्या मिली, दो में से एक गया फिर भी कितना मिला, वन. तो ये रहने वाले और वन इक्वल टू वन है, तो ये लिखने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट तुम यहाँ से अल्फा यहाँ से डायरेक्ट निकाल सकते हैं, अल्फा इज इक्वल टू वन. और तुम इसको भी सॉल्व करेंगे तब भी अल्फा इज इक्वल टू कितना मिलेगा, वन, अल्फा नहीं चेंज होगा. तो इधर यहाँ पे अल्फा की वैल्यू कितनी है, कुछ में भी पूछा था फाइंड अल्फा, तो अल्फा कितना है, अल्फा इज इक्वल टू वन. सिल यू नो इज दैट क्लियर, आ गया समझ में सबके, यस वेरी गुड. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, ये सब दोनों मैट्रिक्स जब भी इक्वल है, इसका एलिमेंट इसके इक्वल रहेगा, सेकंड एलिमेंट सेकंड के इक्वल रहेगा, और थर्ड वन अल्फा प्लस वन इज इक्वल टू टू भी अगर से करेंगे हम, तब भी अल्फा की वैल्यू क्या मिलेगी, वन. इसके डबल डबल करने की आवश्यकता नहीं, देयर इज नो नीड टू सॉल्व रिपीट टाइम्स, सो वी टू डायरेक्टली राइट अल्फा इज इक्वल टू वन. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, show that a square minus 4a is a scalar matrix, is a scalar matrix, is a scalar. तो क्या सकता है इसका, कोई बड़ी बात नहीं, करने हैं क्वेश्चन तरह, ये स्टेमिनो क्वेश्चन उम्र के लिए रखेंगे क्या, इजीली कर सकते क्या, कर सकते होंगे तो बोलो, नहीं तो अपन क्लास में भी सॉल्व करेंगे. ओके अनुज तो बोल रहा है, ओके, व्हाट अबाउट रिमेनिंग स्टूडेंट्स, यस सर, यस, वेरी गुड, यस, बुशराव, खुशी, पोंके, अनुज, वेरी गुड, व्हाट अबाउट रिमेनिंग स्टूडेंट्स, आएंगे सॉल्व करने, यस, और कोई, वेरी गुड, नाइस, माइन, और रिमेनिंग स्टूडेंट अजय, क्या बोलते हो, पार्थ, पार्थ लगी, वेरी गुड, रोमित, पार्थ, आदिया, महविश, मुकित, वेरी गुड, अजय लाल, गुड, मुकित, ठीक है,
न्यू स्टूडेंट है उनके लिए सिर्फ हिंट देता मैं, जो बच्चे नए ज्वाइन हुए उनके लिए। देखो खाली क्या है यहाँ पे, सबसे पहले तुम ए स्क्वायर निकालो, जैसे इसमें ए स्क्वायर निकालते ना अपन, ए स्क्वायर मतलब ए इंटू ए लिखे, दोनों का मल्टीप्लीकेशन करो, ए इंटू ए जो भी मैट्रिक्स आएगा तुमको ए स्क्वायर मिलेगा। उसके बाद ए स्क्वायर निकालने के बाद तुम निकालेंगे यहाँ पे ए स्क्वायर माइनस फोर ए, तो ए स्क्वायर माइनस फोर ए में सिर्फ तुम क्या करेंगे, ए स्क्वायर जो भी निकलेगा मल्टीप्लीकेशन करने के बाद ए स्क्वायर जो भी निकलेगा ए स्क्वायर के प्लेस पे ए स्क्वायर की वैल्यू, ठीक है, माइनस फोर एज इट इज और ए के प्लेस पे ए का मैट्रिक्स, ए कितना है तुम्हारा सी 1 2 2 2 1 2 2 2 1, तो अब ये ए स्क्वायर जो भी निकलेगा तुम्हारा ए स्क्वायर एज इट इज, चार एलिमेंट मैट्रिक्स के बाहर है तो सबको मल्टीप्लाई में होगा, मतलब चार का चार, चार दुनिया चार दुनिया चार दुनिया, चार का चार चार दुनिया, 4 to 8, 4 to 8, 4 1 4। इसमें से ये सब्सट्रैक्ट करो, सब्सट्रैक्ट करेंगे तो तुमको कैसे मिलेंगी मैट्रिक्स, कैसे मिलेंगी स्केलर मैट्रिक्स। स्केलर मैट्रिक्स मालूम है क्या, स्केलर मैट्रिक्स किसको बोलेंगे, स्केलर मैट्रिक्स मतलब ऐसा मैट्रिक्स जिसके नॉन डायगोनल एलिमेंट्स क्या रहेंगे, जीरो, ये नॉन डायगोनल एलिमेंट जीरो, और यहाँ पे तुमको जो डायगोनल एलिमेंट्स रहेंगे वो क्या रहेंगे सेम, ये जितना रहेगा ये भी उतना रहेगा, ये जितना रहेगा वो जितना रहेगा सेम, मतलब डायगोनल एलिमेंट्स क्या रहेंगे उसके सेम रहेंगे और नॉन डायगोनल एलिमेंट्स क्या रहेंगे उसके जीरो रहेंगे। तो सच मैट्रिक्स इज सेड टू बी द स्केलर मैट्रिक्स, जब तुम सॉल्व करेंगे ना तो 100% तुमको जो है इसके ये एलिमेंट सेम मिलेंगे और बाकी के एलिमेंट्स क्या मिलेंगे जीरो, मतलब वो कौन से मैट्रिक्स है, स्केलर मैट्रिक्स, राइट है। तो जो नए हैं उनके भी बता दिया, सबसे पहले तुम ए स्क्वायर निकालो, ए स्क्वायर निकालने के बाद इसमें रख दो, रखने के बाद सॉल्व करने के बाद ऐसा मैट्रिक्स मिलेगा जिसमें ये नॉन डायगोनल एलिमेंट्स ये डायगोनल के ऊपर के नीचे के जीरो मिलेंगे और ये एलिमेंट दिस का। चलो चलिए क्वेश्चन करके देखो, आया तो बहुत अच्छी बात है और नहीं आया तो कल आते बराबर क्वेश्चन पूछो, समझ नहीं आया बोलते तब क्लास में करेंगे। तो अभी आगे जाएंगे आपको क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर 13 इज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सी एंड क्वेश्चन नंबर 13, वी प्रोसीड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, इट इज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, व्हाट इज क्वेश्चन हियर, देयर इज अ मैट्रिक्स गिवन टू अस इन क्वेश्चन नंबर 13 विद कैपिटल ए इज इक्वल टू 10 माइनस 17 फ्रॉम अ पॉइंट के सो दैट पॉइंट के कॉमा सो दैट ए स्क्वायर माइनस 8 ए प्लस के इनटू आई इक्वल टू जीरो वेयर आई इज द यूनिट मैट्रिक्स एंड जीरो इज द नल मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 2। क्वेश्चन नंबर वाला है वेयर आई इज द यूनिट मैट्रिक्स वेयर आई इज द यूनिट मैट्रिक्स एंड जीरो इज द नल मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 2 एंड जीरो इज द null matrix of order 2। So very simple one, how to find that one is very clear, k की वैल्यू निकालने का है, अगर c इसके इक्वल है स्क्वायर माइनस 8a प्लस ki इक्वल टू 0 तो उस टाइम पे तुमको निकालने का है k की वैल्यू निकालने का है। तो सेम है, सबसे पहले इसमें ये निकालने के लिए एक प्लेस पे का मैट्रिक्स अगेन एक प्लेस पे का मैट्रिक्स तो कैन राइट हियर 1 × 1 1 0 मतलब ही 0 हो गया 1 × 0 0 7 का 0 -1 × 1 -1 -7
माइनस जीरो और ये सेवन सेवन है कितना 49 राइट। तो ये तुमको कितना आंसर आया, ये आ गया आपके पास 10 माइनस 8 और 49 राइट, ये होगा ए स्क्वायर। तो ये जो इंफॉर्मेशन है हम इसको रख देंगे, देखो ए स्क्वायर माइनस 8a प्लस के आर इक्वल टू जीरो। ए स्क्वायर के प्लेस पे ए स्क्वायर का मैट्रिक्स, ए स्क्वायर कितना निकाले पता है 10 माइनस 8 49 माइनस 8 ए के प्लेस पे जीटा मैट्रिक्स 10 माइनस 17 प्लस के आई के प्लेस पे आई का मैट्रिक्स